नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। साथियों, जिस भी मेरे बहन भाई को कफ की शिकायत रहती है वो बिल्कुल ठीक हो सकता है, उसको कफ की शिकायत बिल्कुल दूर हो सकती है। सिर्फ आपको एक छोटा काम करना है। देखें, मैं आपको ये देखिए, बिल्कुल करीब से देखिए, ये एक बबूल की टहनी है। इसको हमारे यहाँ पर किक्कर के नाम से जाना जाता है। आपके यहाँ पर किस नाम से जाना जाता है ये आप खुद देख लें। मैं आपको फिर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बबूल की टहनी है। आपको बहनों और भाइयों कुछ भी नहीं करना, इसकी एक टहनी लें और उसकी दातुन बना लें। दातुन बनाने के बाद पहले दातुन करें, फिर उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ प्रयोग करके। जैसे कि हमने ये एक दातुन बना ली। दातुन बनानी, दातुन की करने के बाद कुछ टाइम के बाद इसका बक्कल देखो, ये आपको उतार लेना है। ये उतारने के बाद आपको इसको धीरे धीरे चबाना है। इसके अंदर से ऑटोमेटिक अपने आप रस निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो साथियों, ये रस आपको अपने अंदर लेना है। जितना भी ये रस आपके अंदर जाएगा उतनी ही आपकी गले की सफाई और आपके कफ की सफाई होती जाएगी। तो साथियों, ये आपको प्रक्रिया 1 महीने तक करनी है। 1 महीने के बाद आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा और कफ की शिकायत बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, हम इसी तरह अगली वीडियो में आपको फिर मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।